हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम निकले हैं पुणे से खंडाला के लिए। रास्ते में मशहूर किला मिलता है जिसको लोहगढ़ किले के नाम से जाना जाता है। 600 फुट की ऊंचाई, 550 खड़ी सीढ़ी की चढ़ाई चढ़ के जाना था। जबरदस्त बारिश का मौसम और पैर रपटने का खतरा। यहाँ लोगों ने हमसे बताया 3 महीने रेगुलर बारिश होती है। किले की पैड़ियों पे झरने की तरह बहता पानी और चढ़ना आसान नहीं था, लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी। हम चढ़ते गए। किले की खतरनाक चढ़ाई पर हमारे कैमरामैन का 3 बार पैर फिसला। हमने वीडियो बहुत सावधानी से बनाई। किले पे पहुंचने से पहले हमने थोड़ा आराम किया। यहाँ घूमने के बाद फिर हम निकल जाते हैं खंडाला की ओर। शाम का टाइम होने लगा। आयशा विला हमें पहुंचना था। अंधेरा होने से पहले हमारा यहाँ से सफर हो जाता है शुरू। खंडाला की खूबसूरत पहाड़ियों के बीच से निकलता हुआ। अंधेरा होने से पहले सभी लोग हम आयशा विला पहुंच जाते हैं। सभी लोगों ने पहले अपनी गाड़ी साइड में लगाई। मशहूर लोकेशन खंडाला की आयशा विला, उसके सामने हम सब लोग पहुंच जाते हैं। सामने देखिए आप गौर से रोल्स रॉयल है। गूगल के माध्यम से या लोगों से हमने पूछा। कुछ लोगों ने बताया कि एक रात आयशा के परिवार पर हमला होता है। उस हमले में आयशा का पूरा परिवार मौत के घाट उतार दिया जाता है। कुछ लोगों ने हमसे ये भी कहा कि यहाँ ज़्यादा समय रुकना नहीं है। हमने फिर भी रोल्स रॉयल के पास जाकर कुछ वीडियो फोटोज वगैरह क्लिक करे। स्थानीय लोगों के माध्यम से हमें पता लगा अंधेरा होने के बाद यहाँ कुछ रोने की आवाज़ें आती है, लेकिन हम लोगों को ऐसा कुछ महसूस नहीं हुआ। हमने अंदर जाने की कोशिश करी। पानी ज़्यादा होने के कारण हम अंदर नहीं जा पाए। छत भी पूरी तरह से डैमेज थी, पूरा बंगला टूटा हुआ था। एक ये रॉयल परिवार था, क्रिश्चियन परिवार से आता है। आयशा विला नाम है इस बंगले का, और इसके चारों तरफ पूरा सन्नाटा है। इस गांव का नाम पूरी दुनिया में मशहूर है, खंडाला। अफसोस के आसपास जो भी दुकानें हैं, बंगले हैं, सभी हमें बंद नजर आए। इसकी लोकेशन है लोनावला शहर से 3 किलोमीटर दूरी पर खंडाला गांव, नेशनल हाईवे के नीचे। अभी हमें कुछ लोगों ने कहा अंधेरा होने से पहले यहाँ से निकल जाइए। आप लोगों को हमारा ये ब्लॉग कैसा लगा आप ज़रूर बताइए। हमारी वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं इंशाल्लाह आपको बहुत जल्द।